हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देखें नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज से हम बात करेंगे रियलमी नार्जो 50 आई प्राइम के बारे में। गाइस आज का हमारा टॉपिक है कीबोर्ड साउंड सेटिंग्स, हाउ टू इनेबल एंड डिसेबल कीबोर्ड साउंड। तो गाइस अगर आप अपने फोन में कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल करना चाहते तो गाइस यह वीडियो को आखिरी तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आप सेटिंग्स ओपन कर लीजिएगा एंड यहाँ पे आपको नीचे में देखिए सिस्टम सेटिंग्स पे आप क्लिक कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आपको नीचे में देखिए कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड पे क्लिक कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आप देखिए जीबोर्ड पे क्लिक कर लीजिएगा एंड यहाँ पे आपको देखिए प्रेफरेंसेस पे क्लिक कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आपको नीचे में देखिए साउंड ऑन की प्रेशर ऑप्शन को ऑन कर लीजिएगा। तो गाइस जैसा भी ऑन करेंगे तो आपके फ़ोन में कीबोर्ड साउंड इनेबल हो जाएगा। एंड अगर आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को डिसेबल करना चाहते तो इस टाइप से देखिए आप कीबोर्ड साउंड को डिसेबल भी कर सकते। तो गाइस यह था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।